जंगल के किनारे एक दादी रहती थीं। उनके साथ दो शेर थे, भारत का अर्जुन और पाकिस्तान का सुल्तान। अर्जुन मेहनती था, हर काम समय पर करता। सुल्तान खेलता और काम टाल देता। दादी ने कहा, सर्दी आने वाली है, घर तैयार करो। अर्जुन ने जल्दी से सुरक्षित घर बना लिया, पर सुल्तान समय बर्बाद करता रहा। जब रात को ठंडी हवा चली, सुल्तान कांपने लगा। अर्जुन ने उसे अपने घर में जगह दी। सुल्तान ने समझा, मेहनत ही असली ताकत है। दोनों मिलकर दादी की रक्षा करने लगे। देखो, अगर अर्जुन पसंद आया तो सब्सक्राइब और लाइक करो, और अगर सुल्तान पसंद आया तो कमेंट करो।